नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल एग्जाम बुक में। दोस्तों इलाहाबाद हाई कोर्ट एआरओ का आपका आंसर की आने वाली है, लगभग होली के बाद आ जाएगी क्योंकि अभी तो छुट्टियां हो गई हैं। तो क्योंकि एपीएस की फाइनल की आ चुकी है, ग्रुप सी इन्होंने कंप्लीट करा दिया है, स्टेगनोग्राफर का जो है वो स्किल टेस्ट हो चुका है, उसका रिजल्ट आ चुका है। तो कहीं ना कहीं अब जो बचा है वो एपीओ ही एआरओ ही बचा है। तो एआरओ के लिए दोस्तों मेनली जो है स्किल टेस्ट है उसका। तो आपको बेटर स्किल टेस्ट करने के लिए अपना प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा लेवल पे करनी पड़ेगी। कम से कम आप दिन में 4 घंटे प्रैक्टिस करिए, और जो लोग जॉब में हैं आप 1 घंटा सुबह उठ के कर लीजिए और 1 घंटा शाम को या 1.5 घंटा कर लीजिए, जिनकी टाइपिंग बिल्कुल जीरो है। और अगर जो लोग, और कुछ टिप्स मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है, जो मेरे को लोगों ने आप लोगों ने ही क्वेश्चन पूछे हैं उन्हीं के मैं आंसर दे रहा हूँ। देखो दोस्तों, पहली बात तो ये है कि आपको बिना देखे टाइपिंग करनी है, मतलब आपको कीबोर्ड की तरफ कम से कम देखना है, और अपने आंख बंद करके आपको ये देखना है कि मेरी फिंगर जो है वो किस की पर जा रही है। ठीक है, एक पूरा सेट होता है, उस की पर ही आपकी उंगली जानी चाहिए। अदरवाइज आप देख के करते हैं, और अगर आप इस सोच में है कि मैं देख के कर रहा हूं तब मेरी 22 निकल रही है, तो वो 22 से 25 हो जाएगी, 35 कभी नहीं जाएगी देख के। ये एक ट्रुथ है, इसको आप अभी मान लीजिए या फेल हो गए मान लीजिए, जैसा भी मानना है आपको। ठीक है, तो आप आंख बंद करके या फिर अपना कंटेंट पर देख के आप प्रैक्टिस करिए। दूसरा, मिनिमम 4 घंटे प्रैक्टिस करिए, 4000 वर्ड्स की प्रैक्टिस करिए। एक बार जब आप बैठिए तो कोई न्यूज़पेपर उठा लीजिए इंग्लिश का, द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, उसके एडिटोरियल को टाइप करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि उसमें वर्ड भी बहुत टफ होते हैं। और आपको जब टफ वर्ड आप लिखना प्रैक्टिस कर लोगे तो वहां पर जब सिंपल वर्ड आएगा तब आप आराम से उसको कंप्लीट कर लोगे। और दोस्तों, लोग बहुत सारी गलतियां ये करते हैं कि जब कोलन या फुल स्टॉप या ये आता है तो वो छोड़ते हुए चलते हैं। नहीं, आप उनकी आदत डालिए अभी से। हम लोग ये सोच लेते हैं कि नहीं, अभी मैटर टाइप कर लेता हूं और उसके बाद देखूंगा जब मेरी अच्छी प्रैक्टिस रहेगी। नहीं, अभी आप उसी में टाइप, अभी स्पीड बिल्कुल मत दीजिएगा। जो नए प्लेयर्स हैं वो स्पीड बिल्कुल भी ना देखें। तीसरा पॉइंट, दोस्तों कुछ लोगों ने मुझसे पूछा कि सर हमें जो है ये इस वाली रो में बहुत प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जैसे ही हम अपनी फिंगर को नीचे ले जाते हैं तब हम ऊपर जो हमारी फिंगर का सेट रखना होता है, जैसे इंडेक्स फिंगर को जे और एफ पे रखना होता है, हम वहां पर भूल जाते हैं फिर। ठीक है, स्टार्टिंग में आपको प्रॉब्लम होगी, बट मैं आपको थोड़ा सा एक ये बताना चाहता हूं कि कुछ लोगों की प्रैक्टिस होती है। जैसे मैं आपको बताता हूं कि जैसे वो इंडेक्स फिंगर से वी को लेते हैं और इंडेक्स फिंगर से सी को लेते हैं, और ऐसे ही इधर इंडेक्स फिंगर से एन को लेते हैं और एम को लेते हैं। लेकिन जो नए प्लेयर्स हैं या फिर जिनकी प्रैक्टिस नहीं है, जिनको बार बार यही गलती होती है कि अगर वो एम दबा रहे हैं तो एन दब जाता है, एन दबा रहे हैं तो एम दब जाता है, तो दोस्तों उनके लिए मैं ये कहना चाहता हूं कि आप एक बार थोड़ी सी प्रैक्टिस ये करिए कि अपने जो थंब से आप एम को दबाइए और थोड़ा कर्व करेंगे तो ये आपका कॉमा बन जाएगा। ठीक है, क्योंकि इंडेक्स फिंगर से आप एल ले रहे हैं, ओ ले रहे हैं और फुल स्टॉप ले रहे हैं। ठीक है, और ऐसे ही आप थंब को क्या करिए, आप क्योंकि इंडेक्स फिंगर से वी को ले लेंगे, आर को ले लेंगे, और थंब से आप सी को लीजिए और एक्स को लीजिए। ठीक है, थोड़ा सा आप अपने थंब को यहां रखिए, ऊपर करेंगे तो सी दबेगा और उससे थोड़ा सा कर्व कर देंगे तो एक्स दबेगा। ठीक है, ये आप प्रैक्टिस करके देखिए। ठीक है, धीरे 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 प्रैक्टिस करके देखिए। अगर आपको ठीक लगता है, आपको थोड़ा सा फेवरेबल लगता है कि हाँ ठीक है मेरे पे गलती नहीं हो रही है, थोड़ा सा अगर अंगूठे को घुमाने में जो प्रॉब्लम आ रही है वो ठीक हो जाएगी, लेकिन गलत की नहीं दब रही है, तो आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा। ठीक है दोस्तों, मैं आपको बता दे रहा हूं, देखिए जो पहली वाली उंगली होती है ये इंडेक्स फिंगर होती है। इंडेक्स फिंगर में ही ज़्यादातर लोगों को नीचे वाली रो में गलती हो रही है। तो आप क्या करिए, आप अपने थंब का यूज़ करिए, ये थंब का यूज़ करिए। थंब से आपको थोड़ा सा कर्व करेंगे जैसे इस तरीके से। ठीक है, आप यहां पर अपना थंब रखिए, थोड़ा ऊपर करेंगे सी दब जाएगा, और थोड़ा सा अंदर करेंगे एक्स दब जाएगा। आप करके देखिए, अगर आपको ठीक लगे तो आप करिए, क्योंकि प्रैक्टिस का खेल है। जिस की को अभी आप प्रैक्टिस डाल लोगे वही उसी उसी फिंगर से आपकी की बार बार दबेगी। तो अगर आप अभी से गलत फिंगर पे गलत की पे डालते हैं तो आपकी वही गलती होगी, और फिर लास्ट टाइम तक वही रहेगी, और आपके उसी की वजह से नंबर कटेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रैक्टिस कैसी करी जाए। देखिए दोस्तों, कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं इंग्लिश में जो ज्यादातर यूज होते हैं, एक पैरा में कम से कम 10 बार वो वर्ड यूज होंगे, तो कम से कम आप उनकी प्रैक्टिस कर लीजिए। तो मैं आपको एक प्रैक्टिस का एक पूरा सेट दे रहा हूं, आप उसकी प्रैक्टिस करके देखिए, उसको प्रिंट करवा लीजिए, उसकी प्रैक्टिस करके देखिए। और ऐसे करके मैं डेली बेसिस पे आपको दूंगा, एक शाम को भी मैं डाल दूंगा, क्योंकि अब टाइम बहुत कम है, इसलिए आपको प्रैक्टिस मतलब कम से कम इनको हजार हजार बार आप लिख लीजिए। तो आप, मैं बताता हूं आपको कैसे। देखिए जैसे ये वर्ड है, ए एन द इज एम आर वाज वर वेयर हैव हैज बीन, ये वर्ड ऐसे हैं जो मल्टीपल टाइम यूज होते हैं, इतने यूज होते हैं, लेकिन अगर आपको इन पे भी सोचना पड़ रहा है तो कहीं ना कहीं आपकी स्पीड जो है स्लो होगी।
तो आप क्या करिए, आप जैसे दा आया, आपने इतनी प्रैक्टिस कर रखी है दा की कि ऑटोमेटिकली आपकी उंगली बिना सोचे समझे THE पे चली जाएगी, बिना सोचे समझे। आपको माइंड ऐसा सेट है, जैसे मोटरसाइकिल में क्या होता है, जब हम शुरुआत में मोटरसाइकिल चलाते हैं तो क्या होता है कि हम कभी कभी रेस कम दे देते हैं तो गाड़ी रुक जाती है, और उसके बाद क्या होता है कि कभी कभी हम रेस ज्यादा दे देते हैं तो गाड़ी तेज भाग जाती है, या क्लच बड़ा गियर है, क्लच हमने नहीं दबाई तो रुक जाती है, इस तरीके से। लेकिन कुछ समय बाद क्या होता है कि हम बात भी कर रहे हैं फोन पे, लेकिन हमारा ऑटोमेटिकली स्पीड ब्रेकर ब्रेक कम हो जाए, ब्रेक लगेगा, गियर डाउन होंगे, क्लच छूटेगा, फिर उसके बाद स्पीड ब्रेकर निकलने के बाद फिर से, तो एक पूरा रिदम बन जाता है, क्योंकि हमारे इतनी प्रैक्टिस हो चुकी है उसमें कि हम उसको ऑटोमेटिकली, हमारा माइंड बॉडी जो एक सिंक होता है, माइंड बॉडी एक जो पूरा का पूरा प्रोसेस होता है, वो इतना बढ़िया हो चुका होता है कि हम किसी से बात भी कर रहे हो, हम अपने दोस्तों से बात करते हुए मोटरसाइकिल चला रहे हैं, लेकिन ऑटोमेटिकली वो चल रहा है। ऐसे ही कीबोर्ड में होता है। आप एक बार प्रैक्टिस कर लीजिए ठीक से, फिर आप बात भी कर रहे होंगे, आपका ध्यान मेनली जो परफेक्ट टाइपिंग मानी जाती है वो ये मानी जाती है कि आपका ध्यान ना स्क्रीन पर होना चाहिए, ना आपका ध्यान कीबोर्ड पर होना चाहिए, आपका ध्यान आपके मैटर पर होना चाहिए, जो मैटर आपका लिखा हुआ है। ठीक है, क्योंकि अगर आपका ध्यान मैटर पर नहीं है, अगर आपने मैटर पर ध्यान नहीं रखा, तो आप 3 लाइन तक लिख लोगे, उसके बाद जैसे ही आपने आपका ध्यान कीबोर्ड पे गया या स्क्रीन पे गया, चौथी लाइन में आप भूल जाओगे मैं कहां था, तो वो टाइम आपका जाएगा। तो इसको आप प्रैक्टिस करिए, अच्छे से प्रैक्टिस करिए। उसके बाद ये एक एक्सरसाइज और है, एक पूरी लाइन इस तरीके से टाइप कीजिए आप, ये इसके कीवर्ड्स हैं, एक ही वर्ड को आप हजार बार या 500 टाइम्स आप टाइप करिए, अपने आप आपको समझ में आने लग जाएगा कि जब इज आएगा तो ऑटोमेटिकली आपकी उंगली आई और एस पे चली जाएगी। ये ऐसे वर्ड्स हैं जो सबसे ज्यादा यूज होते हैं। तो दोस्तों, दूसरा ये एक्सरसाइज है, बाकी मैं एक एक्सरसाइज आपको शाम को दूंगा, उसके बाद मैं हर आपका थोड़ी थोड़ी देर में आपको एक्सरसाइज देता रहूंगा जल्दी जल्दी, जिससे कि आपका प्रैक्टिस आप करते रहिए। ये अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपको बहुत बेटर होगा। और एक इंडियन एक्सप्रेस या द हिंदू का कोई पेपर ले लीजिए, अगर पेपर नहीं है तो उसका एडिटोरियल डाउनलोड करके प्रिंट करवा के और उस पर प्रैक्टिस करिए, क्योंकि उसमें बहुत अच्छे वर्ड्स होते हैं जो कि आपको एग्जामिनेशन रूम में बहुत ज़्यादा फायदा देंगे। तो दोस्तों, ये आपको वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।